कहानी। एक घने जंगल के बीचों बीच एक बहुत बड़ा तालाब था। उस तालाब में मगरमच्छ, मछलियां और तरह तरह के जीव जंतु रहते थे। एक दिन एक छोटी सी चिड़िया आसमान से उड़कर प्यास बुझाने के लिए तालाब के किनारे उतरी। जैसे ही उसने पानी पीना शुरू किया, उसी समय तालाब के पानी में छुपा मगरमच्छ धीरे धीरे पास आया और अचानक झपटकर चिड़िया को पकड़ लिया। जंगल में खामोशी छा गई और बाकी जानवर डरकर दूर छिप गए।